हाँ कितनी खूबसूरत लग रही है, देखो माशाल्लाह माशाल्लाह। बिल्कुल भी पसंद नहीं आई, तुम नहा कर आना चाहिए था तुम्हें। शादी क्या हुआ था? मम्मा मम्मा ने हाथ लगाया, मम्मा से तंग हो गया, मैंने हाथ लगाया, मेरे से भी तंग हुआ। स्कूल में पढ़ने के लिए आए हुए और टीचरों ने इनको सजा दी है। इनकी टांग होती है इनकी? टांग कहाँ होती है? कहाँ होती है? योगा कर रहे हैं। ये ले मैं योगा कर रहे हैं। कैसे कर लेती है सब आप? बड़ा खूबसूरत बनाया है वैसे। वेलकम टू दी बर्ड्स पार्क इस्लामाबाद। सुभान अल्लाह, कितनी पाली है मीशा बिना दच चल रही है। हाँ कितनी खूबसूरत लग रही है, देखो माशाल्लाह माशाल्लाह। क्या हो गया? नाक टूट गई। नाक टूट गई? किसकी नाक टूट गई? किसकी लटकी हुई है, तुमने नाक तोड़ दी उसकी? ये इसी तरह की अल्लाह की कुदरत है ये। ओ सुभान अल्लाह। इनको कौन सा जानवर है माशाल्लाह? नैना इसके कलर लुकिंग लाइक अ वाव। बगैर मेकअप के। तो आज हमारा पिंडी का दूसरे दिन का सफ़र स्टार्ट होता है। अल्हम्दुलिल्लाह हमने ज़बरदस्त तरीके से अंडे पराठे का नाश्ता कर लिया है और ये गाड़ी हमने बुक कराई है। हम आज 4 जगह का विज़िट करेंगे इंशाल्लाह ताला। 7,000 रुपये में हमारी इनसे बात हुई है। सबसे पहले हम यहाँ से जाएंगे रावल झील, एक्सप्लोर करने की कोशिश करेंगे। वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? मोहम्मद करामत। करामत भाई, मैं आज मकसद जाना चाहता हूँ इस्लामाबाद में लेक व्यू पार्क में। रावल डैम पर आता है। सही है। फिर उसके बाद यहाँ से जाऊँगा दामने को जो पहाड़ी के ऊपर जी है। जी। दामने को से फिर आगे जाकर डायनो विली जो बच्चों के डायनासोर वगैरह में नाली पे मेरे ख्याल से वो वहाँ से तकरीबन शाम तक वापसी होगी। इमाम बरी सरकार पे सलाम अर्ज़ करते हुए दोबारा कमेटी चौक के ऊपर आप हमें छोड़ेंगे। तो सर क्या चार्जेस लेंगे आप अपने? मुझे 7,000 रुपये लेंगे। इसमें कोई कमी बेशी है? चूँकि देखें मेरे बहुत सारे व्यूअर्स कमी बेशी करके पेट्रोल का रेट अगर कम होता है तो हमारा रेट भी कम। अच्छा पेट्रोल कम है। अभी क्या पेट्रोल चल रहा है? 276 रुपये रेट। अभी 276 रुपये। सुबह से लेके समझ लें रात तक जितनी देर भी हो जाए 8-9 बजे तक। 8-9 बजे तक आप हमारे साथ होंगे, ठीक है? ऐसा तो नहीं कि आप मुझसे ये बात करें कल को कोई कस्टमर आके फ़ोन करता है तो? हमारा 12 घंटे के चार्जेस होते हैं। ठीक है सही है। 9 बजे तक हम आप 9 बजे तक, यानी सुबह 9 बजे से 9 बजे तक आप साथ होंगे। प्राइस के अंदर बहुत फेयर बात करिए कि अगर आप पेट्रोल अपना रखें और हमें सिर्फ चार्जेस दे दें तो भी कोई मुजाहिका नहीं है। 7 सीटर के अंदर अगर आप हकीकत में देखें तो 7,000 रुपये में अगर 7 बंदे जा रहे हैं तो एक यानी इतने सारे पॉइंट आप 1,000 रुपये मिलाकर लड़के आना चाहें, छोटी फैमिली आनी चाहे तो ईज़िली आप बहुत अच्छे पॉइंट को विज़िट कर लेते हैं। तो करामत भाई का नंबर भी मैंने आपको दे दिया है। इन जगहों पर अगर आपने विज़िट करना है तो रेट मैंने बता दिए। इसके अलावा कोई और कहीं और जाना चाहता है? कागान कहीं भी जाना चाहते हैं। नारायण कागन तक ये लोग जाते हैं, ठीक है? फ़ोन के ऊपर बात करके इंशाल्लाह मज़ीद रेट ले सकते हैं। थैंक यू सो मच। ठीक है करामत, जज़ाकल्लाह खैर। और हम लेक व्यू पार्क पहुंच गए हैं। इस टाइम हम लोग जो है लेक व्यू पार्क में मौजूद है और यहाँ का एंट्री टिकट पता चला है कि फ्री कर दिया गया। अंदर जाते हैं, मजीद आप लोग को दिखाते हैं। बड़ा खूबसूरत बनाया है वैसे। यहाँ पे 1 2 3 4 5 बैठ सकते हैं। सर क्या चार्जेस लेते हैं आप? 1 बच्चे का 100 रुपये। तो बड़े का? बड़े का 300। तो ये बता दिया हमने। कैमल लाइट यहाँ पे अवेलेबल है। इस टाइम जो है हम बर्ड्स पार्क में मौजूद है और यहाँ पे जो है बड़ों का टिकट 300 रुपये है और छोटों का 100 रुपये है। तो यहाँ से टिकट लेते हैं और मजीद आप लोग को अंदर की वीडियो दिखाते हैं। एंट्री हो रही है बर्ड्स पार्क के अंदर। वेलकम टू दी बर्ड्स पार्क इस्लामाबाद। भाई हमारे साथ चलें बेटा चलें। और यहाँ का मंजर हम आपको दिखाते हैं। यहाँ पे तमाम बर्ड्स जो है ना यहाँ से आए खुले हुए हैं। सबसे बड़ी बात यह है ने अपनी कैसी कैसी मखलूक को हमारे लिए पैदा फरमाया। ये देखें माशाअल्लाह माशाअल्लाह, ये देखें आप माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह।
अरे कितनी पाली है मीशम है ना, 10 चल रही है। वाह मकाओ, हाँ कितनी खूबसूरत लग रही है, देखो माशाल्लाह माशाल्लाह। चले आए आगे चलते हैं, देखें, चलो भाई चलो आगे चलो, चलो बच्चों चलो, शादी प्यारे प्यारे बर्ड्स है ना जी। ये देखें खुली मोर छोड़ी हुई है माशाल्लाह, ऊपर से पूरा जाल है माशाल्लाह। ये पहाड़ी तोते यार, अल्लाह ताला की कुदरत देखो यार माशाल्लाह। हाँ ये तो मैंने जिंदगी में कभी ऐसी चीज़ नहीं देखी माशाल्लाह माशाल्लाह। ओए कितनी लंबी टांगे मीशम, देखो ये क्या आ रही है यार, कितनी पतली टांगे जानो। ये उसमें आई थी ना, फ्लामिंगो है, दिल्ली सफारी में इसका डांस आप देख सकते हैं। और माशाल्लाह देखो ना कैसे मोर घूम रही है माशाल्लाह माशाल्लाह। नानी तेरी मोरनी को मोर ले गए, बाकी जो बचा था काले चोर ले गए। लंबी वाली चोंच हुई मीशम, ये देखो मीशम, अरे वाह, अली भी कहता है मुझे अली। अली ने भी पाला। अरे शोर है, धूप सेक रहे हैं ये लोग। और वो है शुतुरमुर्ग, नहीं खाना अंडा, वो इधर गई, वो आ गई, हो गई। हेलो हेलो हेलो, कैसी हो आप? कहाँ दाऊद, खाओ, दो खाएगी, दो, हाँ दे दो कुछ दे दो उसको, देखो हाथ से दो। अरे उधर जाओ, उधर है ना बेटा, अरे आप इनको दे दो, नहीं दो आप दो, पकड़ लेगा वो बस। हाँ ना, से ऊपर चल रहे हैं हम, आ जाओ। यस, परिंदे जिन्हें हमने आज तक देखा ही नहीं था। बिल्कुल ऐसा ही है वाकई में। देखो कितनी प्यारी झील माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। ओ सारे एक टांग पे खड़े हुए हैं, सबको सजा दी है इनके टीचरों ने, पता है स्कूल में पढ़ने के लिए आए हुए हैं और टीचरों ने इनको सजा दी है। इनके देखा देखिए वो भी खड़ा हो गया एक वो मिनट। भाई ये टांग कहाँ होती है? अरे वो अंदर कर ले क्या भाई, राबिया ने आई लेकर आई क्या, एक ही टांग होती है इनकी? टांग कहाँ होती है? कहाँ होती है ये ढूंढना पड़ेगी हमें। आए आए चल के देखें, सादिया एक टांग, अरे वाह, अरे हाँ योगा कर रहे हैं। ये ले भाई योगा कर रहे हैं, दुनिया बैठ के योगा करती है, ये खड़े होके योगा कर रहे हैं। कैसे कर लेती है सब आप? भाई खड़े होके भी योगा कर रही हैं। और ये दरख्तों में से होते हुए क्या हो गया? नाक टूट गई। नाक टूट गई? किसकी नाक टूट गई? अरे भाई स्किन लटकी हुई है, तुमने नाक तोड़ दी उसकी। ये इसी तरह की अल्लाह की कुदरत है माशाल्लाह यार। अच्छा है ना, यहाँ पे माशाल्लाह चिड़ियाओं की आवाज़ सुन के कितना अच्छा लग रहा है ना, एक अलग ही सुकून है। हाँ हर परिंदे की एक आवाज़ है यहाँ पे माशाल्लाह। वाह देखो कितना प्यारा व्यू आ रहा है, देखो यहाँ से। ओ सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, अल्लाह की शान देखो। और ऊपर जा रहे हैं, अब एक ब्रिज आने वाला है भाई, बताएं आपको? हाँ वो पूरा ब्रिज हिलता है, बहुत भाग के दिखाना है आपने, डरना तो नहीं। बंद किया हुआ, ओहो ये ब्रिज क्यों बंद करा हुआ इन्होंने? ये पूरा ब्रिज हिलता था। परिंदे असल में आज़ाद ही अच्छे लगते हैं, और यहाँ पर हर परिंदा खुश नज़र आ रहा है, पता है क्यों? क्योंकि वो बिल्कुल आज़ादी के साथ पिंजरे में बंद नहीं है ना, लग रहा है। ये देखो यार माशाल्लाह, पानी उसी टाइप की। हाँ वो देखो कैसे ढांस कर रहा है, वो देखो भाई, उसको किस बात की खुशी है। चलो नीचे चलो। अरे वो कितना छोटे से कद का घोड़ा, कितना प्यारा घोड़ा, अरे वाह, आओ उसको पूछते हैं, ठीक है। और भी बस ये रशियन घोड़ा है, देखें छोटे से कद का ये घोड़ा है। इसका जो राइड है वो 300 रुपये पर हेड है। कोई बात नहीं, ज़्यादातर लात मारेगी। अच्छा नहीं मार पोनी है ये। वाह
बिल्कुल भी पसंद नहीं आई। तुम नहा कर आना चाहिए था तुम्हें, जिस तरीके से उसने करा है ना तुम्हारे। ये देखा देखा, नहीं भाई नहीं भाई, मैंने कह रहा था ना आपको नहाने की जरूरत है। आपको क्या हुआ था, भालू गिर पड़ा था। हाँ वही हुआ सीन आज आपके साथ। मोए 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 मोए, मम्मा को उसने बोला है आप मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आई। एक होता है ना थोड़ा बहुत तो पसंद आ जाता है ना बंदा दूसरी बार, लेकिन मतलब दूसरी बार भी ना मतलब घोड़े ने बताया आप बिल्कुल भी पसंद नहीं आए, बिल्कुल भी। हाँ मैं आपको बता रहा हूँ बिल्कुल भी पसंद नहीं आई आप, है ना सादिया? आप सादिया बताएगी, सादिया क्या हुआ था? मम्मा ने हाथ लगाया, मम्मा से तंग हो गया, मैंने हाथ लगाया, मेरे से भी तंग। आपसे तंग नहीं हुआ ना, इसका मतलब पसंद नहीं आया ना धोले तो बिल्कुल मम्मा को। हाँ माशाल्लाह कितना प्यारा मोर बेटा है सादिया, ये तो बिल्कुल मेरी सादिया की तरह। चिड़िया ओए आई आई, चीज खाने आई, चीज खाने आई ये तो। अरे वाह, मकाओ है ये मकाओ, ब्लू एंड येलो, येलो ब्लू मकाओ। और माशाल्लाह माशाल्लाह यार, ये अल्लाह की कुदरत। ये देखो माशाल्लाह माशाल्लाह चिप्स खा रहे हैं भाई। ये कौन सा मुर्गा है भाई ये लिए? शादी आपके पास आ रही है दो ना, वो देखो। अरे वाह, चलो भाई आ जाओ आ जाओ आ जाओ, सादिया के पास आ रही है वो। और ये देखें व्यूअर्स, मोर आराम कर रहा है माशाल्लाह। इसे मौलाकंड कहते हैं मेरे ख्याल से। ग्रे पैरेट है, बहुत ही खूबसूरत होते हैं ये। और सुभान अल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। व्यूअर्स ये था बर्ड्स पार्क, और बहुत ही ज़बरदस्त मनाज़िर देखने को मिले हैं, क्योंकि हमने यहाँ देखा जिस तरीके से बर्ड्स जो है वो आज़ाद पंछियों की तरह उड़ रहे हैं। और मेरे बच्चे बड़े खुश हुए, रास्ते में खाना खिलाते हुए गए, और बड़ा अच्छा इन्वायरमेंट है। और ज़रूर यहाँ पे आके विजिट करिएगा। बहुत मज़ेदार जगह थी, हमें भी बहुत अच्छा लगा। कुछ ऐसे परिंदे थे जो हमने आज तक देखे ही नहीं, जिंदगी में नहीं यहाँ पे आके देखने मिले, तो बहुत मज़ा आया। तो अब इंशाल्लाह ताला लेक व्यू पार्क चलते हैं। पहले यहाँ पे ट्रेन चलती थी, अब यहाँ पे ट्रेन नहीं चलती। वो ट्रेन पूरे की पूरे रावल लेक का विज़िट करवाती थी, अब रावल लेक के ऊपर ट्रेन अवेलेबल नहीं है। और सब हम झील की तरफ जा रहे हैं। झील में कश्ती रानी और तैराकी मना है। दफ़ा 144 नाफिज है। ने हमारे बिल्कुल लेक है। देखिए सर लेक का मंजर माशाल्लाह बहुत खूबसूरत मंजर है। अब हम इसके व्यू पॉइंट के ऊपर जा रहे हैं। धूप सेकने की सबसे बेहतरीन जगह ये। वाह, माशाल्लाह माशाल्लाह। अभी बोटिंग बंद कर दी है क्योंकि उसका जो टाइम पीरियड था लाइसेंस का वो मुकम्मल हो गया। तकरीबन 2 महीने के बाद यहाँ पे बोटिंग स्टार्ट हो जाएगी। कैसा लग रहा है, लुक कैसा है? बहुत ज़बरदस्त व्यू आ रहा है, ज़बरदस्त यार। तो आप कहेंगी जस्ट लुकिंग फॉर, जस्ट लुकिंग लाइक अ वाव। वाह माशाल्लाह। कैसा लग रहा है झील का मंजर यहाँ से? जबरदस्त, मजा आ गया, अच्छा है, बहुत जबरदस्त यार। बोट चलती तो और प्यारा लग रहा था, लेकिन सुकून कितना है। तो हाँ तब भी बहुत प्यारे लग रहे हैं माशाल्लाह। बस ये यहाँ की झील थी जो कि आप लोगों को दिखाई, लेकिन वोट का नहीं दिखा सके, इसलिए कि यहाँ पे बंद कर दी गई है वोट 2 महीने के लिए। और मजीद इधर की जगह आप लोगों को दिखाएंगे, आप लोगों के साथ जरूर शेयर करेंगे। प्लेलैंड एरिया भी है यहाँ पे, वो भी अभी विजिट कराना है। हाँ प्लेलैंड एरिया भी, उधर भी जाके विजिट करते हैं। और जब भी आप इस्लामाबाद आए तो इधर जरूर आइएगा, रावल झील। जो भी सफर करना है वो आपने यहाँ पे पैदल सफर करना है। अच्छी खासी वॉक भी हो जाएगी ना। खाना भी समझ जाएगा। हाँ Zip line. व्यूअर्स ये हॉरर हाउस है। इरादा है फिर देखें जंगली भूत को बगैर मेकअप के, आपको देखें फिर हम? नहीं हम जाके बैठ में जाएंगे ना भूतों की। अच्छा चलो देखते हैं क्या बजाते हैं। तो व्यूअर्स हम बैठ चुके हैं और बगैर मेकअप के हम खवातीन को देखेंगे अंदर जाकर। ऐसे ही है ना? हाँ नहीं ऐसा नहीं है, मैं तो मेकअप करके आई हूँ। हाय
नमाज पढ़े, वैसे नॉट बैड, इतनी भी बुरी नहीं है। ओह नो। और इनकी आंखें कहाँ हैं भाई? भूत बहन दरवाजा खोलें। ऐसे ने बोले इनको डर लग रहा है भाई प्लीज। भाई बाहर निकलो, भाई बाहर निकालो, कोई तो बाहर निकालो, कोई तो बाहर निकालो। कैसा रहा भैया? फेक वीडियो, कोई डर नहीं लगा। मौज मिला और बहुत मजा आया जाके हमें। झूले झुला झुला के ना बच्चे जेब खाली कर देते हैं, ये बड़ी खराब। काफी सारे लोग रश है, बसें की बसें भरकर यहाँ पे आई हुई हैं। स्कूल से ज्यादातर बच्चे, हाँ स्टूडेंट ज्यादा आए हुए। यकीनन एक अच्छी जगह है, तभी लोग यहाँ पे आना पसंद करते हैं।